जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं जुगनू आयुर्वेद। दोस्तों आज हम बात करेंगे बेहद कॉमन समस्या कफ की। गले में कफ का जम जाना, फेफड़े में जकड़न हो जाना, बार बार घड़घड़ाहट की शिकायत होना, बोलने में भर्राए हुए आवाज निकलना बेहद परेशानी का सबब बनता है। दोस्तों इसके लिए बेहद आसान सा उपाय हम बताने वाले हैं। इसके लिए आपको मदार की जड़ और अजवाइन को समान मात्रा में इकट्ठा कर लेना है और दोनों चीजों में स्वाद अनुसार सेंधा नमक मिला लेना है। इसको करना क्या है, मदार की जड़ को, सूखी मदार की जड़ को और अजवाइन को आपको पीस के पाउडर बना लेना है और पाउडर की मात्रा देख उसमें सेंधा नमक अपने स्वाद के अनुसार, बहुत तीखा नहीं होना चाहिए, मिला के आप उसे स्टोर कर लें और मात्र दो चुटकी पाउडर आप गुनगुने पानी से रात को खाना खाने के 2 घंटे बाद, पहले नहीं, ध्यान दीजिएगा, खाना खाने के तुरंत बाद भी नहीं, खाना खाने के 2 घंटे बाद, कम से कम 2 घंटे बाद आप लेंगे। सुबह आप उसे खाली पेट लेंगे, लेकिन ध्यान रहे एक चीज है, सुबह खाली पेट लेने वाली स्थिति में आपको कम से कम 20 से 25 मिनट आपको कोई भी ऐसी चीज, लिक्विड या ठोस कोई भी चीज नहीं लेनी है। दोस्तों एक बार पुनः सुन लें, आपको लेना है मदार की जड़, आक की जड़ और अजवाइन समान मात्रा में, और इसे आप कूट पीस के पाउडर बना लेंगे। उसमें स्वाद के अनुसार सेंधा नमक मिला के स्टोर कर लेंगे। सुबह खाली पेट 2 चुटकी पाउडर आप इसे गुनगुने पानी से ले लेंगे। पाउडर लेने के बाद 20 मिनट तक आपको कुछ खाना नहीं है। रात को खाना खाने के बाद 2 चुटकी पाउडर आप 1 गिलास गुनगुने पानी से रात को ले लेंगे। खाना खाने के 2 घंटे बाद आप देखेंगे कि आपके सीने की जकड़न, आपके गले का कफ, आपकी खांसी, आपका तमाम ऐसा श्वसन क्रिया से संबंधित तमाम चीजें जो सामान्य रूप से नहीं चल रही थी, वो सारे सामान्य हो जाएंगे। आप बेहतर महसूस करेंगे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय